अस्सलाम वालेकुम भाइयों दोस्तों, ये सोजत मेल की जोड़ी आप देख रहे हैं। फुल एक्टिव बच्चे हैं, क्वालिटी में हैं, बिल्कुल टॉप क्वालिटी में, पिंक स्किन के हैं और अपने फार्म के ही बच्चे हैं। जिस किसी भाई को इंटरेस्टेड है, स्क्रीन पर नंबर दिया गया है, आप कांटेक्ट कर सकते हैं। ये 4 से 5 महीने के हैं और 22 केजी के अंदाज़न वज़न। और जो भाई फार्म पर आके लेना चाहे वो फार्म पर भी आकर ले सकता है। सोजत सिटी में अपना फार्म है और ट्रस्टेड फार्म है। काफ़ी सारे बच्चे भी हैं, 2-4 जिसको जैसे लगता है वो ले सकता है।